ये ना कि वहाँ एलपीजी कितना सस्ता है और यहाँ पेट्रोल कितना है। 12 साड़ी ओढ़ने बिछाने के दाल चावल पूरा चला सर। एनआयटी के अंडर में आता है। एक थेंब पाणी नाही येत। नुकसान झालेली पराठी आहे। मी कुण्या प्रकारे जगाव ह्याच माझा मोठा प्रश्न आहे। देश का जो मेन प्रॉब्लम है ये कास्ट है। प्राइवेट में भी रिजर्वेशन होना चाहिए। आहे इसके लिए हमें को सड़क पर आना पड़े। प्रशासन इसके ऊपर कोई ख्याल देते नहीं है। आवाज आपकी। मुंबई में नए रेलवे स्टेशन राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में मचा महासंग्राम। शिवसेना बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने की जोरदार नारेबाजी। मुंबई में पश्चिम रेल के राम मंदिर स्टेशन के उद्घाटन मौके पर शिवसेना के नेता और राज्य के परिवहन मंत्री दिवाकर रावते ने अपना आपा खो दिया। रेलवे मंत्री सुरेश प्रभु के हाथों इस नए स्टेशन का उद्घाटन संपन्न हुआ। पश्चिम रेल के जोगेश्वरी और गोरेगांव स्टेशन के बीच यह नया स्टेशन बना है। इस स्टेशन के उद्घाटन कार्यक्रम में शिवसेना, बीजेपी और वीर सेना के कार्यकर्ताओं में जोरदार नारेबाजी हुई। दरअसल सभी पार्टियों ने इस स्टेशन को बनाने का श्रेय लेने की होड़ में कूद पड़े हैं। ऐसे में कार्यक्रम के दौरान जब शिवसेना नेता दिवाकर रावते बोलने के लिए खड़े हुए तब दोनों दलों के कार्यकर्ताओं में नारेबाजी शुरू हो गई। कार्यकर्ता अपने नेता और दल के जयकारों के साथ जय श्री राम का नारा लगाने लगे। इस नारेबाजी के दौरान रेल मंत्रालय के कार्यक्रम में खलल पैदा हुई। ऐसे में भाषण के लिए खड़े हुए परिवहन मंत्री दिवाकर रावते का सब्र का बांध टूट गया और वे चढ़े सुर में रेल मंत्री सुरेश प्रभु और अन्य बीजेपी नेताओं की तरफ देखते हुए चिल्लाए, मोदी राम से बड़े नहीं है, क्या आपको मोदी की सभा होने देनी है या नहीं? जोगेश्वरी रेल्वे सुरू झाली म्हणून मी 15,000 शहरांचं निवेदन सुरेश प्रभूंना दिलं होतं आणि रेल्वे प्रशासनाकडून असं सांगितलं गेलं, जोपर्यंत राम मंदिर रेल्वे स्थानक सुरू होत नाही तोपर्यंत तांत्रिकदृष्ट्या जोगेश्वरीचं स्थानिक ठिकाणची जोगेश्वरी चर्चगेट लोकल सुरू होऊ शकणार नाही। आज माझी कळकळीची विनंती आहे सुरेश प्रभू यांना की आपण लवकरच ही जोगेश्वरी लोकल सुरू करावं अशा तऱ्हेचा आपल्या भाषणामध्ये या ठिकाणी उल्लेख करावा। अनेक वर्षाची मागणी होती। गेल्या वेळेला याचं देखील नामांकन होणार होतं, नामकरण होणार होतं। मध्येच कोणीतरी विरोधी पक्षवाल्यांनी सांगितलं की याला राम मंदिर कसं नाव देतात? महाराष्ट्रामध्ये असलेल्या रेल्वे फाटकाला राम मंदिर नाव द्यायचं नाही तर कुठे पाकिस्तान मध्ये जाऊन आम्ही द्यायचं का? हा देखील मुद्दा या ठिकाणी होता। सर्व लोकांची मागणी, नागरिकांची मागणी, राम मंदिराचं अस्तित्व, राम मंदिर ब्रिज, राम मंदिर रोड आणि अशा वेळेला भारत सरकारने, महाराष्ट्र शासनाने, मुंबई महानगरपालिकेने यांच्या माध्यमातून आजचं नामकरण झाले। सुरेश प्रभु जी से मीटिंग की है और मैंने कहा कि सर गोरेगांव की जनता का हाल है, कुछ कीजिए आप लोग और इस स्टेशन को शुरू करवाइए। उन्होंने प्रॉमिस किया था कि मैं 6 महीने के अंदर ये स्टेशन शुरू करके दूंगा। दोस्तों, और विशेष तौर से इस स्टेशन का नाम राम मंदिर दिया, उसके लिए माननीय राजनाथ सिंह जी, माननीय सुरेश प्रभु जी और माननीय चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस जी का मैं बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करती हूँ, क्योंकि आजादी के बाद चर्च गेट से लेकर बोरीवली दहिसर तक ये पहला स्टेशन बना है, पहला स्टेशन, और वो भी अपनी सरकार के बाद, मोदी सरकार के आने के बाद। अशा या कार्यक्रमाच्या निमित्ताने आपण सगळेजण एका उत्साहामध्ये नवीन झालेल्या रेल्वेच्या स्थानकाच्या उद्घाटनासाठी जमलेलो। मुंबईमध्ये या मोठ्या प्रमाणावर रेल्वे मार्फत स्थानिक सुविधा दिल्या जात आहेत। रेल्वेचा प्रवास लोकांना सुखकर व्हावा म्हणून या विविध स्वरूपाच्या सोयी दिल्या जात आहेत।
त्यातलं एक पुढचं महत्वाचं पाऊल आहे. मला कल्पना आहे की गेल्या कित्येक वर्षापासून या स्थानकाची वाट बघितली जात होती. आजचं निर्माण झालेलं राम मंदिर स्टेशन हे खऱ्या अर्थाने आपण केलेल्या रेल्वेच्या आतापर्यंतच्या प्रवासामधला हा एक फार मोठा टप्पा आहे. मी सगळ्यांना मनापासून शुभेच्छा देतो. नमस्कार, मैं प्रेमलता मौर्य, स्वागत है आवाज आपकी में। जिस तरीके से रेल मंत्री ने लोगों को एक सौगात दी है, राम मंदिर करके एक स्टेशन बनाएगा जो जोगेश्वरी और गोरेगांव के बीच में है। कई सालों से ये अधर में पड़ी थी, लेकिन इस बार उसका उद्घाटन जो है प्रभु ने कर दिया है। आइए उनसे ही जानेंगे जिस तरीके से यहाँ पर लगातार महिलाएं जो है राम नाम का नारा लगाए हुए हैं, जिस तरीके से लगातार ये उनके नारे पे आखिर क्यों ऐसी स्थिति आई है कि वो आखिर इस तरीके के नारे पे लगी हुई हैं और बड़ी संख्या में यहाँ पर आई हैं। किस तरीके से खुश हैं आप? बहुत खुश हैं हम लोग, क्योंकि इतने सालों से करीब 95 से जब कांग्रेस सरकार थी तो उन्होंने 50-60 साल में कुछ किया नहीं है, और आज़ादी के बाद ये जो स्टेशन बना है राम मंदिर का, हमें इतनी खुशी है कि हमारी सरकार। और दूसरी बात यह है कि विद्या ठाकुर जी यहाँ पे चुन के आने के बाद 2 साल में ये काम किया है और इतना काम अच्छा किया है कि बस पूछो मत, हम इतना खुश हैं। जिस तरीके से कहाँ रहने के लिए कहाँ पे हैं? गोरेगांव में राम मंदिर में रहती हूँ मैं। आपसे बताया, हम लोग को जोगेश्वरी भी जाना दूर पड़ता है, गोरेगांव भी जाना दूर पड़ता है, इसलिए 2005 में इसका एप्लीकेशन दिया गया था, लेकिन ये कांग्रेस की भ्रष्ट सरकार ने आज तक कुछ नहीं किया था। हमारे भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार आई है, हमारी माननीय विधायक विद्या ठाकुर जी, गोपाल शेट्टी जी, दिलीप पटेल जी, ये सभी लोगों ने मिलकर के इसका पूरा पीछा किया, तब जाकर के ये काम पूरा। क्या कहना चाहती हैं आप? राम नाम को कब से जप रही हैं? क्या कहना है? हम सदियों से जप रहे हैं। आज हमको खुशी मिली कि राम नाम का एक मंदिर मिला है, जो हमारे स्थित राम मंदिर थे, यहाँ पर राम मंदिर, इसके द्वारा यहाँ पर राम नाम का स्टेशन मिला। हम लोग बहुत खुश है। हम लोग यहाँ बनाए, अयोध्या में भी बनाएंगे राम मंदिर। इस तरीके से लगातार जो है देख रहे हैं आप, सभी के मन में जो राम नाम है बसा हुआ है। उनका कहना है कि जिस तरीके से अयोध्या में जो महाकांड मचा हुआ है, उसके बाद से ही जिस तरीके से मुंबई में ये राम मंदिर का जो स्टेशन बन गया है, लोग में काफी खुशी हो रही है। आजपर्यंत आम्हाला युतीमध्येही युतीच्या ज्या शिवसेनावाल्यांनी आमचा जो विकास आहे, हा विकास होऊन दिलेला नाही आणि ह्याच्यानंतरही शिवसेना असंच करणार आहे, म्हणून आम्हाला युती नको आहे। आणि हा आमचा आजचा जो कार्यक्रम झाला आहे, ही त्यांना एक समज आहे, येणाऱ्या काळात भारतीय जनता पार्टी हा स्वबळावर लढल्याशिवाय राहणार नाही। आणि जो विकास आहे, नरेंद्र मोदी आणि देवेंद्र फडणवीस यांनी जो विकास केलेला आहे, हा विकासाचं कार्य भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते गल्ली गल्लीत घेऊन गेल्याशिवाय राहणार नाही आणि त्यांची जागा त्यांना दाखवल्याशिवाय राहणार नाही। जैसे राम मंदिर का स्टेशन होना, ऐसा राम मंदिर का मंदिर होना चाहिए करके हम लोग सब लोग की इच्छा है, और इच्छा पूरा करके हम लोग रहेगा। जय श्री राम, जय श्री राम। देख सकते हैं कि किस तरीके से महिलाएं जो है लगातार इसी तरीके से यहाँ पर बनी, क्योंकि वो राम मंदिर के नाम को जिस तरीके से जप रही है, जिस तरीके से रेलवे जो बन गया है, वो उससे काफी खुश हैं। कहना चाहते हो? खुशी तो इस बात की है कि अब हमको किराया नहीं देना पड़ेगा ऑटो से गोरेगांव स्टेशन जाने का, या बस का वेट नहीं करना पड़ेगा। डायरेक्ट घर से निकल के हम लोग स्टेशन पे आके सीधा ट्रेन पिकअप कर सकते हैं, जहाँ भी जाना है हमको। आवाज आपकी। प्रवासी संघ के अध्यक्ष हमारे साथ मौजूद हैं। जिस तरीके से इस स्टेशन की अगर हम बात करें, राम मंदिर की, लगातार लोग जो हैं यहाँ पर जूझ रहे थे, क्योंकि आसपास में कहीं स्टेशन नहीं था, लेकिन राम मंदिर स्टेशन बनने के बाद में लोगों में काफ़ी खुशी जो है उसकी लहर दौड़ गई है। हम उनसे ही जानेंगे कि जिस तरीके से लगातार वो यहाँ पर बने हुए थे, जिस तरीके से कई साल उन्होंने यहाँ पर गुजारे हैं, उनसे ज़्यादा अगर हम कहें तो बेहतर इस समस्या को और कोई नहीं देखा होगा। सर, आपसे जानेंगे कितने साल तक आप लोगों ने इसके पीछे लड़ाई की थी? हमने 1964 में प्रवासी संघ का स्थापना किया था जी। उस टाइम से हमने ये यहाँ एक स्टेशन होना चाहिए इसका प्रयत्न चालू किया था, क्योंकि मुंबई में चर्चगेट और विरार तक सबसे ज़्यादा अंतर ये 2 स्टेशन में है, गोरेगांव और जोगेश्वरी में, और उसमें कोई एक स्टेशन बनना चाहिए। गोरेगांव में जो इतना बहुत भीड़ है वो इससे कम होगी। 1/3 of गोरेगांव will take advantage of this station. People from Siddharth Nagar, Best Colony and all this part on Linking Road,
दे विल कम टू दिस स्टेशन। जिस तरीके से आसपास के लोगों की अगर हम बात करें, जोगेश्वरी और गोरेगांव के बीच काफ़ी लोग रहते हैं, लेकिन यहाँ पे कितनी समस्या होती थी, अब स्टेशन बन गया है तो इससे कितनी सुविधा मिलेगी लोगों को? जरूर मिलेगी, बहुत मिलेगी। आप लोग कितने खुश हैं जिस तरीके से स्टेशन बन गया है, तो कितनी खुशी है? बहुत खुश है, बहुत खुश है। हमारा गोरेगांव का जो ट्रैफिक है और जो स्टेशन की संख्या है वो लगभग आधा हो जाएगी, क्योंकि जो अपना बिंबिसार नगर है या प्रवासी के साइड के लोग यहाँ पे डायरेक्टली आ सकेंगे थैंक्स टू जो ब्रिज बना है वहाँ पे इस साइड में, उसकी वजह से। वेस्ट साइड से भी ओशिवरा के साइड के जो लोग हैं वो भी इस स्टेशन से आके भीड़ बहुत कम हो जाएगी। बिल्कुल, आपसे जानेंगे कितनी खुशी हो रही है, क्योंकि आसपास में कहीं स्टेशन नहीं था, लोगों को काफ़ी भटकना पड़ता था, लेकिन अब यहाँ पे ये स्टेशन बनने से काफ़ी खुशी होती है। बहुत क्योंकि यहाँ पे जो निर्लॉन है, ओरेकल है, वहाँ पे आने वाले मतलब जॉब करने के लिए आने वाले बहुत जन थे, तो उनके लिए ये स्टेशन बहुत आसानी से होगा। तो बसेस इसका गोरेगांव स्टेशन पे बहुत भीड़ होती थी, ट्रैफिक होता था, वो भी कम होगा। आप लोग कितने खुश हैं? अब जिस तरीके से कॉलेज और स्कूल की अगर हम बात करें तो आसपास में आने जाने के लिए काफ़ी दिक्कत होती थी। बहुत ही खुश है, और जो पल हमने सोचा था कि कब आएगा, और वो पल बहुत जल्दी आ गया, और बहुत खुश है हम इससे कि अभी जो हमारा जो टाइम बचेगा, अभी जो 1 घंटा 2 घंटा सफ़र में जाता था चर्च गेट से यहाँ पे, वो हमें अभी थोड़ा लेट भी घर से निकल सकते हैं अभी टाइम टू टाइम, और वो टाइम हमारा बच रहा है अभी, बहुत ही अच्छा होगा और बहुत खुश है हम। कॉलेज जाते हैं? हाँ जाते। कैसे जाते हो, कैसे ट्रेवलिंग करते हो? ट्रेन से। अब कितनी खुशी होगी जब इस तरह आसपास में स्टेशन बन गया है, तो कितना समय बचेगा आपका? तकरीबन आधा 1 घंटा बच सकते हैं ट्रेन से आने जाने के। बिल्कुल, जिस तरीके से आसपास में स्टेशन बना हुआ है देख सकते हैं आप कि काफ़ी खुश हैं लोग। क्या कहना चाहते हो? खुशी तो इस बात की है कि अब हमको किराया नहीं देना पड़ेगा ऑटो से गोरेगांव स्टेशन जाने का, या बस का वेट नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्ट घर से निकल के हम लोग स्टेशन पे आके सीधा ट्रेन पिकअप कर सकते हैं जहाँ भी जाना है हमको। जी बिल्कुल, आप क्या कहेंगे जिस तरीके से स्टेशन मिले, कितनी खुशी हो रही है? मुझे तो बहुत खुशी है, मैं खुशी बयां भी नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे राम मंदिर स्टेशन बना, इसलिए खुशी है। हमें आने जाने के लिए भी बहुत सुविधा है। 1-1.5 घंटा जो हमारा कॉलेज जाने में बच जाएगा, उसलिए हमें और वो टाइम हम दूसरे कामों में यूटिलाइज कर सकते हैं। बिल्कुल, और कामों में वो इसका इस्तेमाल करेंगे। जिस तरीके से हम भाई आप एक तरफ पीछे हो जाइएगा जरा सा, जिस तरीके से आप देख सकते हैं श्री राम नाम का उन्होंने अगर हम कहें तो बालों की कटिंग की है, इतना मतलब चाहत राम की मन में है आपके? देखिए, जो कुछ है इस जीवन जो भी मिला है हमें बचपन से बताया गया कि श्री राम की वजह से मिला है, तो ये तो अपने आप में उपलब्धि है कि आज श्री राम मंदिर यहाँ पर बन गया है। तो कितनी खुशी हो रही है, श्री राम मंदिर नाम से जो स्टेशन बन गया है। कई सालों से इसमें जो है हम अयोध्या की बात करें तो कई सारी चीज़ें हुई थी, लेकिन अब राम मंदिर मिलने से आप लोग किस तरीके से खुश हैं? देखिए, राम मंदिर था, है, रहेगा। वहाँ पर सिर्फ एक कचरा था जिसको साफ कर दिया गया है। अब राम मंदिर था, है, रहेगा। जो स्वच्छता अभियान की शुरुआत वो बहुत पहले हो गई थी, वहाँ पे जो था वो सफाई हो चुकी है। ये स्टेशन बनने से कितना खुश है, राम नाम बन गया है? देखिए, खुशी इस बात की भी है कि लोगों को जो दूर तक जाना पड़ता था, या तो जोगेश्वरी या फिर गोरेगांव, तो अब उनको एक रास्ता मिल गया राम मंदिर का, जहाँ से आने जाने का अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा जैसे मैं बता रहा था पहले भी कि इसी स्टेशन के हेल्प से बाकी सारे देश के स्टेशन जो हैं वहाँ पर राम राज्य कैसे आएगा वो हम स्थापित करके दिखाएंगे। यहाँ पर वर्ल्ड क्लास सर्विसेज की जो मैं बात कर रहा था, भले पानी को लेकर हो, वाईफाई को लेकर हो, जिस भी सुविधा हो, यहाँ पर हम स्टार्ट कराएंगे। जी बिल्कुल, आज ऑरेंज कपड़ा पहन के आए हैं आप, राम नाम के भक्त लग रहे। हनुमान जी का एक हम कहें तो ये था राम भक्त एकदम शुक्ल है, राम मंदिर बना बहुत अच्छा लग रहा है। जैसे आने जाने वाले एकदम इजी रहेगा, राम मंदिर जाने गए एकदम हर चीज़ में सुविधा रहना चाहिए। राम मंदिर स्टेशन हो गया, बहुत अच्छा लगा। जी बिल्कुल, अंकल आपसे जानेंगे कितनी खुशी हो रही है यहाँ पर आके? अच्छी खुशी हो रही है, हम बरसों यहाँ रहते हैं राम मंदिर में, इंतजार करते थे 15 साल से, अभी सपना पूरा हुआ। बिल्कुल, आपका सपना जो है वो पूरा हो रहा है। जिस तरीके आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम एक ही तबके के या अलग अलग जगह से लोग आए हुए हैं। यहाँ पर हर कोई जो है, कई प्रवासी हैं, कई यहाँ के रहीवासी हैं। सभी का मानना है कि वो काफ़ी खुश है, क्योंकि आसपास में जिस तरीके से रेलवे जो स्टेशन था वो नहीं था, काफ़ी उन्हें 1-1, 2-2 घंटे जो है ट्रैवलिंग में निकालना पड़ता था। ट्रैफिक की समस्या जो है उनके साथ लगातार बनती थी, लेकिन अब 1 या 2 घंटे जो है उनके हमेशा बच जाएंगे। आपसे जानेंगे सर, जिस तरीके से आज स्टेशन बन गया है तो कितनी खुशी आप लोगों में है, लोगों में कितनी खुशी चल रही है? बहुत खुशी है, क्योंकि जोगेश्वरी गोरेगांव में काफ़ी डिस्टेंस था, काफ़ी बहुत अंदर है, तो वो बीच में स्टेशन होना ज़रूरी था, लाभ था, वो बहुत अच्छी बात है। पॉजिटिव न्यूज़, अच्छी बात है। जी बिल्कुल, आप क्या कहेंगे सर? बहुत अच्छा है, और खास करके ये नाम जो आया राम मंदिर, तो रियली इज नाइस। आफ्टर लॉन्ग टाइम वी हियर द गुड न्यूज़, क्या बोलते हैं, अच्छा है, मुझे अच्छा लगा। जी बिल्कुल, आप क्या कहेंगे? तो अच्छा तो हो गया, अभी 20 वर्ष के पहले राम मंदिर स्टेशन का नाम रखा था, आज हो गया, सफल हो गया आज।
तो बीजेपी की सरकार का धन्यवाद है। और पब्लिक के लिए अच्छा हो गया, पब्लिक को अभी इतना लंबा गोरेगांव या अंदर जाना पड़ता था, आज लोग को नजीक का स्टेशन भी हो गया और वो लोग को जल्दी घर पे भी पोहोच सकते हैं। गेली 15 ते 20 वर्षे झाली या जोगेश्वरीमध्ये राम मंदिर हे उद्घाटन झालं होतं, पण BJP सरकार आल्यानंतर त्याच्यावरती छान असं जे काम करण्याचं धोरण BJP सरकारनं आखलं होतं आणि हे मिडी आदमीला ज्या यापासून राम मंदिरपासून जो गोरेगावला जात होता त्याला एक 10-15 रुपये तिकीट लागायची, त्या जोगेश्वरीला जायचं त्याला 10-15 रुपये तिकीट, ती बचत झाली त्यांची। आणि एक मीडिया आमची या राम मंदिर या ठिकाणी राहतो त्यांच्यासाठी हे चांगलं झालं आणि BJP सरकारचं मी धन्यवाद मानतो। जी बिल्कुल सर, आप कितना खुश हैं इन सारी बातों को लेकर? मैं रियली बोलूँ ना तो बहुत ही खुश हूँ। मैं इधर फैक्ट्री का मालिक हूँ, मेरे पास 10 वर्कर काम कर रहे हैं, सभी लोग वसई विरार से आते हैं। तो अभी स्लो ट्रेन इधर खड़ी रहेगी तो डायरेक्ट इधर आके मेरी फैक्ट्री में चल के आ सकते थे। पहले वो गोरेगांव स्टेशन से, क्योंकि गरीब वर्कर है, वो बस पकड़ती नहीं है, लेट आती है, उसको ट्रांसपोर्ट का सुविधा नहीं था। अभी इतना सुविधा मिला है कि रियली मैं सबसे ज़्यादा खुश मैं हूँ। बिल्कुल, जिस तरीके से इनके पास में वर्कर आते थे वो बहुत सारी चीज़ों को लेकर परेशान थे, क्योंकि आधा समय जो है उनका जो है इस ट्रैवलिंग में चला जाता था। वो खुश है कि उनके वर्कर यहाँ से चलकर अपने दफ्तर तक पहुँच सकेंगे। आपसे जानेंगे क्या कहना चाहते हो जिस तरीके से यहाँ पर राम मंदिर नाम से जो स्टेशन बन गया है? सबसे बड़ी बात तो यह है कि आज की तारीख से ये जान लीजिए कि जो कोई भी इस राम मंदिर स्टेशन पर अपना पग रखेगा तो जरूर एक बार उसके मन से या हृदय से या जुबान से एक बार भगवान श्री राम का नाम तो जरूर निकलेगा, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। राम मंदिर स्टेशन मुझे जाना है या राम मंदिर से मुझे इस स्टेशन जाना है, तो भगवान श्री राम का नाम, अब ये जान लीजिए कि माननीय हमारे प्रधानमंत्री जी ने के नेतृत्व में मंत्री श्री सुरेश प्रभु जी ने जो ये काम किया है, कहीं ना कहीं ये एक ऐतिहासिक फैसला है। और इसको लोगों के बीच में जान लीजिए कि आज से जितना ज़्यादा ये प्रचार होगा उतना ही जल्दी राम मंदिर का भव्य निर्माण होने वाला है और इसी भारतीय जनता पार्टी की सरकार में होगा, ये हमें पूरा का पूरा विश्वास है। और इसी विश्वास के साथ हम भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े हैं और तन मन धन तीनों से जुड़े हैं। जब तक सांस है तब तक जुड़े रहेंगे। जी बिल्कुल, क्या कहना चाहते हो आप? जैसे कि आप जानते हैं कि ये शिवरा नाम था, इसके राम मंदिर नाम रखने के लिए बहुत ही प्रयास किया गया है। ये आसानी से नाम नहीं रखा गया है राम मंदिर। राम मंदिर नाम रखने के लिए बहुत सारी पार्टी विरुद्ध में रही है, मतलब राम मंदिर नाम कैसे ही पड़े। तो इसके लिए मैं तो बहुत खुश हूँ। 2002 से काम लिया हुआ चीज़ आज 2016 हो गया कि जो राम मंदिर आज इस समय कंप्लीट हुआ। आप देख रहे हैं कि इतना भीड़ की तादाद में मतलब इतनी खुशी हम लोगों को हो रही है कि राम मंदिर नाम रखा गया है। कोई ये सच कह रहे हैं कि जो अभी इन्होंने कहा ना, कोई भी धर्म का रहे, हिंदू रहे, मुस्लिम रहे, सिख रहे, ईसाई रहे, किसी की भी धर्म जवान से ये तो निकलेगा राम नाम का शब्द, बहुत खुशी की बात है। जी बिल्कुल, जिस तरीके से अगर हम कहें तो जब किसी को यहाँ से अगर महालक्ष्मी जाना होता है, मंदिर की अगर हम बात करें, महालक्ष्मी मंदिर जाना होता है तो उसे मस्जिद उतरना पड़ता है, लेकिन जब हाजी अली जाना होता है तो उन्हें मस्जिद उतरना पड़ता है। जिस तरीके से ऐसी कई चीज़ें हैं, अगर हम जहन में लें इनकी बातों को, तो जिस तरीके से धर्म को एक किनारा करके अगर हम कहें तो यहाँ के रहवासियों के लिए काफ़ी खुशी की बात है कि उनके आसपास में जो है ये स्टेशन बन चुका है। क्योंकि ये कोई मामूली बात नहीं थी कि ओशिवरा चेंज करके राम मंदिर स्टेशन नाम रखा जाए। ये हम सब हिंदू भाई और हिंदू बहनों को उनके वजह से ये राम मंदिर स्टेशन हम सबके वजह से हुआ, हम सबके सहयोग से हुआ, हम सब के चाहने से हुआ। आवाज आपकी। वीर सेना के निरंजन पाल जी हमारे साथ हैं, जिन्होंने राम मंदिर स्टेशन बनने के लिए काफ़ी संघर्ष किया था। जानेंगे आखिरकार कितना समय लगा उन्हें इस संघर्ष को पूरा करने में। जिस तरीके से आज रेलवे जो है यहाँ पर उद्घाटन किया गया था राम मंदिर स्टेशन का, किस तरीके से उन्होंने लड़ाई लड़ी और कितना समय गया उनसे, आपसे जानेंगे कितना समय लगा था, क्या क्या प्रोसीजर आपने किया था इसके लिए? वीर सेना ने 22 अक्टूबर 2015 और आज भी 22 तारीख ही है, 22 दिसंबर 2016, मतलब 1 साल 2 महीने अपन को इस आंदोलन के लिए लगे। टोटल 14 महीने में वीर सेना ने इसका नेतृत्व किया और बाकी राजनीतिक पार्टियों ने उसका समर्थन हमको दिया, उसका पत्र हमको दिया। आज वचन पूर्ति का जो लेटर ले रहे हैं और जो कर रहे हैं उनको एक ही क्वेश्चन खाली आप पूछिए कि उनके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है। उन्होंने अगर किसी को लेटर दिया, कलेक्टर को या मुख्यमंत्री को, तो उनके पास से भी रिटर्न लेटर आता है कि आपने हमको लेटर दिया। उनको लेटर पूछो। 215 पेज की जो फाइल राजनाथ सिंह जी के पास है, रेल मंत्री जी के पास है, मुख्यमंत्री जी के पास है, कलेक्टर के पास है, तहसीलदार के पास है, यहाँ के खासदार के पास है और यहाँ के नगर सेवक के पास है। ये जो फाइल बनाया वो फाइल किसने बनाया है?
215 के पेज की जो फाइल है उस पर किसका लेटर है, सभी लोगों ने किसको समर्थन दिया है, ये वीर सेना को दिया है और इसका क्रेडिट पूरा वीर सेना का ही है। वीर सेना को आपने हमको समर्थन दिया है, आप इसका क्रेडिट मत लो। राम जी का नाम हुआ ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसमें सबका श्रेय है, किसी एक का श्रेय नहीं है कि हमने किया, ऐसा मत बोलो कि सबका क्रेडिट है। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे जिस तरीके से आप महिला यहाँ पे एक अकेली हैं, कितना समय लगता है इस तरीके के संघर्ष को पूरा करने में? ऐसे तो समय बहुत लगा, 1 साल का समय लगा, क्योंकि ये कोई मामूली बात नहीं थी कि ओशिवारा चेंज करके राम मंदिर स्टेशन नाम रखा जाए। ये हम सब हिंदू भाई और हिंदू बहनों को उनके वजह से ये राम मंदिर स्टेशन हम सबके वजह से हुआ, हम सबके सहयोग से हुआ, हम सब के चाहने से हुआ। तो ये बहुत अच्छा काम हुआ कि आज वीर सेना और शिवसेना बीजेपी हम सब मिल के आज जो जय जयकार किए राम जी का, आज राम जी का जो राममय वातावरण बना, उसको देख के ऐसे लग रहा है कि सब हिंदू भाई में राममय वातावरण है और ऐसे बना रहे, ये मैं चाहती हूँ। जय श्री राम। नहीं, जिस तरीके से अगर हम बात करें, राजनीति की आज बात ना करते हुए अगर हम बात करें, जिस तरीके से यहाँ पर स्टेशन बनना ज़्यादा अच्छा था या कि राम का नाम गूंजना ज़्यादा अच्छा था, क्योंकि ये स्टेशन का इस्तेमाल अगर हम कहें तो केवल हिंदू नहीं, हर कोई करेगा, हर धर्म के लोग करेंगे, तो कितनी खुशी होती है इस बात को लेकर? ये तो बहुत खुशी की बात है कि यहाँ पे एक स्टेशन बना, क्योंकि जोगेश्वरी और गोरेगांव के बीच की जो पब्लिक थी उनको बहुत परेशानी हो रही थी, तो ओशिवारा स्टेशन ना होके राम मंदिर स्टेशन बना, ये बहुत खुशी की बात है और ये स्टेशन होना बहुत ज़रूरी था क्योंकि यहाँ की पब्लिक बहुत परेशान थी। जी बिल्कुल सर, आपसे जानेंगे स्टेशन बनना ज़्यादा बेहतर है या धर्म को लेकर चलना ज़्यादा महत्वपूर्ण था आज के लिए? स्टेशन बनना जरूरी है, लेकिन स्टेशन जो परिसर में बन रहा है वो परिसर का उसका नाम पड़ना चाहिए। अगर हम यहाँ पर राम मंदिर में रहते हैं, अगर उसका नाम ओशिवा पड़ता तो यहाँ के सभी को जो कानूनी डॉक्यूमेंट है, जो आधार कार्ड, पैन कार्ड, उनके जो घर के पेपर है, सब पे राम मंदिर है, तो वो सबको सब चेंज कराना पड़ता और सभी को वापस से तकलीफों का सामना करना पड़ता। वो ना करते हुए यहाँ की जो पूरे 250 साल पुराना मंदिर है, जो रोड पे खड़े, उसका BMC के रिकॉर्ड में उसका नाम भी राम मंदिर है। यहाँ पर जो लोग रहते हैं उनका आधार कार्ड, पैन कार्ड पे भी राम मंदिर है, बस स्टॉप पे भी राम मंदिर है, इसलिए विश्व ने इसका आंदोलन किया, स्टेशन का नाम भी राम मंदिर होना चाहिए। जी बिल्कुल, और भी लोग हैं, आपसे जानेंगे सर कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर स्टेशन बनना, कितना अच्छा लग रहा है जिस तरीके से आप लोगों ने संघर्ष किया, आज ऐसा लग रहा है कि पूरा हो चुका है संघर्ष? देखो, ये राम मंदिर स्टेशन बनने के लिए तो बहुत साल गए, लेकिन जो राम मंदिर जो नाम रखने का है उसके लिए 2 साल लगे। और जो वीर सेना के अध्यक्ष है निरंजन पाल ने जो स्टेप बाय स्टेप जो पत्र व्यवहार करना था, जो भी मंत्री, मुख्यमंत्री, PM, इनसे जो पत्र व्यवहार जो अच्छे तरह से किया और आज वो राम मंदिर का नाम जो इस स्टेशन को लगा है, ये बहुत कौतुक की बात है। और जो इधर के रहने वाले परिसर के जो लोग हैं, इनको बहुत बड़ी सुविधा मिली है। जो रेल मंत्री है प्रभु जी ने बहुत अच्छा ये काम करके दिखाया है और ऐसे ही पूरे देश में विकास होना चाहिए, ये हमारी राय है। जी बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि लोग यहाँ पे स्टेशन बनने से खुश हैं, जिस तरीके, क्या कहना चाहते हैं सर? वीर सेना के अध्यक्ष निरंजन पाल ने इतनी कम उम्र में इतना बहादुरी काम किया है, इसको कितना भी आशीर्वाद दिया जाए उतना कम है और उसने बहादुरी करके दिखा दिया, इसलिए हम लोग धन्यवाद बोलता हूँ। ये राम मंदिर स्टेशन यहाँ पर काफ़ी गोरेगांव जोगेश्वरी के बीच में गैप था, इसलिए होना बहुत ज़रूरी था। वो तो आल पब्लिक को बहुत खुशी की बात है। और राम मंदिर एरिया के नाम से कम 200 बरस पुराना, 250 बरस पुराना, इसलिए राम मंदिर रोड स्टेशन हो गया। अभी आज के जो माहौल है हम लोग देख रहे हैं, इस माहौल से ऐसा लगता है कि राम मंदिर स्टेशन बन गया, अभी राम मंदिर भी बन जाएगा, ऐसा लग रहा है। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे जिस तरीके से अगर हम बात करें यहाँ पे स्टेशनों की, राम नाम बढ़ने के लिए आप लोगों ने कितना संघर्ष, आखिरकार राम मंदिर ही नाम क्यों चुना था आप लोगों ने? क्योंकि ये भगवान का नाम है और हमारे देश में सब कैसे राम के नाम से करते ये करते। आज विश्व में आप कहीं पर भी जाइए, राम मंदिर कहीं पर भी स्टेशन नहीं है। ये हम लोग ने जो सोच के किए हैं ये स्टेशन अपनी। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे जिस तरीके से आपने बताया कि काफ़ी संघर्ष करना पड़ा था, तो कितना समय लग गया था आप लोगों को राम नाम यहाँ पे पढ़ने के लिए और क्या क्या दिक्कतें आ रही थी उस समय? देखिए, सबसे पहले तो ये कोई जाति विशेष के ध्यान में रख के नहीं रखा गया था नाम। यहाँ पर मंदिर है, 250 साल पुरानी राम मंदिर है। मैं चाहूँगा कि आप लोग उसका भी एक बार दर्शन कर लें, वहाँ भी महाआरती करके फिर जाएँ। और यहाँ पर जितने भी घर हैं, सभी के घर पर जो राशन कार्ड आते हैं, आधार कार्ड आते हैं, वोटर ID हैं, सभी पे श्री राम मंदिर के नाम से ही आता है। श्री राम मंदिर रोड पे ही आप इसमें खड़े रह के इंटरव्यू भी ले रहे हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ पर आने से किसी अन्य समाज का घर वापसी नहीं हो जाएगा। यहाँ पे सभी के लिए इन्होंने ध्यान रख के बनाया है।
और हायरार्की जो बात करा था मैं फॉलो करने के लिए, इसके लिए कलेक्टर ऑफिस जाना हो, नगर सेवक जाना हो, मंत्रालय जाना हो या फिर रेल मंत्री के पास जाना हो, सभी प्रकार की संघर्षों से बाद ये आज बना है। तो यहाँ पर निरंजन पाल जी ने पर्सनली लेटर भेजा, उसके अप्रूवल के लिए वेट किए कि भैया होगा कि नहीं होगा। ये नाम जो है संप्रदाय से जुड़ जाता है, किसी एक विशेष जाति से जुड़ जाता है, तो इस पर कुछ हो सकता है, नहीं हो सकता है, इसके लिए रुके रहे, पेशेंस रख के उन्होंने आज ये काम को पूरा किया है। बिल्कुल आपसे जानेंगे पाल जी कितना क्यों इतना समय लगा और क्यों राम नाम ही चुना था आपने? क्योंकि इस एरिया को राम मंदिर करके ही जाना जाता है और यहाँ पर 250 साल पुराना राम जी का मंदिर है, उसके सारे प्रूफ हमारे पास है। और यहाँ के बस स्टॉप का नाम भी राम मंदिर है। यहाँ जो लोग रहते हैं उनके आधार कार्ड, पैन कार्ड सबके ऊपर राम मंदिर है। इसलिए मैंने इसका आंदोलन को लिया और इसलिए इस स्टेशन का नाम राम मंदिर रोड करने के लिए मेरी मेहनत की और आज हमारी मेहनत पूरी सक्सेस हो गई। कितना समय लगा था? लड़ाई किस वजह से थी नाम रखने के लिए? 22 अक्टूबर 2015, आज जो 22 दिसंबर 2016 है, टोटल हमको 14 महीने लग गए इस आंदोलन को शुरू करके। आज हमारा आंदोलन पूरा हो गया और इसमें कुछ लोगों ने इसका विरोध करना चाहा तो हमने उनको उत्तर दिया कि वजह क्या थी आपको, अगर उन्होंने रोका वजह क्या थी? कुछ लोगों ने कहा कि यहाँ पर राम मंदिर नहीं, ओशुरा ही बनना चाहिए, यहाँ पर राम मंदिर नहीं बनना चाहिए। तो फिर उनको पेपर में उनका जब आया, राजनीतिक पार्टी के कुछ लोग, समाजवादी के और राष्ट्रवादी पार्टी के कुछ लोग, उनका नाम है अब्बू आसमी और नवाब मलिक ने इसका विरोध किया, तो उनको भी मैंने वीर सेना के माध्यम से एक चेतावनी दिया और एक प्रेस नोट सभी को दिया कि अगर मुंबई के अंदर मस्जिद स्टेशन रह सकता है तो राम मंदिर क्यों नहीं। अगर मुंबई में राम मंदिर नहीं होगा तो मस्जिद स्टेशन भी नहीं होगा। और फिर लेकिन जिस तरीके से अगर हम बात करें, जब हमें महालक्ष्मी मंदिर जाना होता है तो हमें मस्जिद स्टेशन उतरना पड़ता है। हाँ बरोबर है। तो महालक्ष्मी माता का वहाँ पर मंदिर है, वो जिस अपन जोगेश्वरी जाएंगे वहाँ जोगेश्वरी माता का मंदिर है, माटुंगा जाएंगे तो वहाँ माता जी का मंदिर है। ऐसे जो स्टेशन है वहाँ पर की जो चीज़ें फेमस है, आज हम देखेंगे एल्फिस्टन का नाम चेंज करके प्रभा देवी हो रहा है। क्यों? क्योंकि वहाँ 200 साल पुराना प्रभा वहाँ जी का देवी माता का मंदिर है। तो जो चीज़ वहाँ की फेमस होती है उसके हिसाब से उसका नाम रखा जाता है। और एक सर्वे वो भी है, रेलवे वहाँ के गांव के हिसाब से स्टेशन का नाम रखती है। तो ये एरिया गोरेगांव के अंदर है, तो गोरेगांव में ऑलरेडी एक स्टेशन गोरेगांव करके है, तो दूसरा स्टेशन गोरेगांव करके हो नहीं सकता, इसलिए स्टेशन का नाम राम मंदिर रोड रखा जाए। मैंने इसलिए आंदोलन किया। जी बिल्कुल, जिस तरीके से देख सकते हैं आपकी इन्होंने कई संघर्ष किए और उसके बाद जाकर जो है इस स्टेशन का नाम राम मंदिर पड़ा। कैमरामैन नितिन के साथ प्रेमलता मौर्य, आवाज इंडिया टीवी मुंबई।